let you get to me once now, baby, but I'll never let you in again. I'll let you get to me once now, baby. चलो भैया, सो दिस इज द माइटी Z900. So this is the mighty Z950. That's the first time on our channel. The gear indicators are on the spot. Everything is just smooth, guys. And I don't think so anybody's gonna cope up with me right now in this whole road on this group. Dude, come on, still फिर भी 5th gear पे आप देख सकते हो, मतलब that's just buttery smooth. This bike's just buttery smooth. This bike is very buttery smooth, and to say I just don't have words for it. There are no words for this Z900. That's so smooth, guys. बहुत ज़्यादा स्मूथ है, बहुत ज़्यादा ही स्मूथ है. मतलब मज़ा आ जा रही है एकदम गाड़ी चलाने में इसको. गाइस एकदम मज़ा आ रही है. पीछे जय भैया है अपने अपने डोमिनार से. The Z is on my lips, it's not going off from my mind. गाइस मतलब 125 bhp, मतलब मेरी डोमिनार 35 है और ये 125 bhp छठे गियर पे. मतलब पता ही नहीं चल रहा है कि ये गाड़ी चल रही है कि फ्लोट कर रही है कि उड़ रही है, क्या है. आई डोंट रियली कैंट एकदम फिगर आउट, गाइस. मतलब हल्का सा अगर मैं थ्रॉटल अप कर दूंगा तो ये शायद गायब हो जाएगी गाड़ी. ये देखिए भाई साहब, एकदम मतलब भगाने में एकदम गजब ही मजा आ रही है. मतलब the speed, you can see the speed, it's so rev hungry, guys. And मतलब तुरंत उठाते ही कहते हैं मतलब उड़ जा रही है ये हवा में. मतलब अगर इस गाड़ी को जरा सा भी कहते, जरा सा कहते वो ऐसे जुई जुई कर दिया जाए, जुई कर दिया जाए भाई साहब, मतलब एकदम गायब हो जाएगी. देखिए, अरे भाई साहब, यू कैन सी भाई साहब, एकदम मजा ही आ जा रहा है. मतलब 150 155 मतलब यूं ही भाग जाती है ये गाड़ी. भाई साहब एकदम मजा आ रहा है, एकदम भाई सेक्सी. ऑल मतलब नो वर्ड्स टू डिस्क्राइब दिस लेजेंडरी Z900. कावासाकी ने जो बवाल, इसका थ्रॉटल आप सुनिए, मतलब एकदम मतलब मज़ा ही आ जाएगा थ्रॉटल में. एकदम मतलब एकदम बहुत सेक्सी गाड़ी, बहुत ज़्यादा सेक्सी है ये गाड़ी. मतलब भैया ऐसा बोल रहे हैं कि वो पीछे चले जाएंगे एक्सीलेटर लेते ही. मतलब बिल्कुल ज़रा सी वाइब्रेट नहीं कर रही थी गाड़ी, ज़रा भी वाइब्रेट नहीं की है. एकदम मतलब छठे गियर पे मैंने खाली खींचा था आप लोग के सामने और ये मतलब उड़ गई थी, लिटरली उड़ गई थी गाड़ी, लिटरली गाड़ी उड़ गई थी.